यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए, दिल्ली जाने वाली ट्रेन 3 घंटे लेट है। तेरा दिमाग सही है, अभी 1 घंटा लेट थी, अब 3 घंटे लेट है। सर कोहरे की वजह से ड्राइवर ट्रेन नहीं चला रहा है। क्या बात, ठंड लग रही है उसे? छत पे नहीं बैठा जो उसे ठंड लग जाएगी। कोहरे में पटरी नहीं दिख रही है। तू ट्रेन बुलाओ, मैं पटरी पर उसके आगे आगे चलाऊंगा। तेरा दिमाग सही। अजय हट रे अलग को। दादी आराम से। लल्ला, दिल्ली जाने वाली ट्रेन कितनी देर में आ रही है? दादी 3 घंटे बाद आएगी। क्यों? ड्राइवर को कुछ दिख नहीं रहा है। बताओ, बेचारे जबान आदमी की आंखें खराब हो गई। लियो, अंधा नहीं हुआ है वो। आज तो पटरी गायब हो गई। अरे दादी, रात को कोहरा आ जाता, इस वजह से पटरी नहीं दिखती है। तुमने ये बात कोरे से करी क्या? कि वो दिन में आ जाए करे? पूरा इंसान है। चाहे लंबी पटरी गायब कर दे रहा है, पक्का जिन है। चलो निकलो। अजय मेरी बात। मैं कह जाऊं, भाग जाऊं।